जिस दिन ये खबर आई थी ना निशु भाई इस दुनिया में नहीं रहे, उसी दिन हजारों करोड़ों फैनों का दिल टूट गया था और कई लोग तो इस बात को मानने के लिए राजी ही नहीं थे। लेकिन फिर भी वो लोग क्या करे, जो सच है उसे तो मानना ही पड़ेगा। लेकिन इन्हीं में से एक फैन ने उनके नाम पर एक छोटू सा ट्रैक्टर बना डाला जो एक बड़े ट्रैक्टर को भी टक्कर दे सकता है। लेकिन उसे देखने से पहले आज भी जो निशु भाई को दिल से चाहते हैं वे सभी लोग वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों ये रहा वो टोचन मुकाबला। वैसे बड़ा ट्रैक्टर बड़ा ही होता है लेकिन फिर भी ये कम नहीं है। वैसे निशु भाई के लिए 2 शब्द कमेंट में जरूर लिख के जाना।